क्या होगा अगर हम लाइट की स्पीड से यात्रा करते रहे? लॉलीपॉप कैसी बनी है बताओ। अरे वाह, खा के दिखाओ। इज इट यमी? यमी है? आपको अच्छी लगी? अब आप रोज खाओगे ना, जब आपको सर्दी होगी, खांसी होगी तब, है ना? तो खाओ, चलो। 29 दिन बाद हम उस आइसी क्लाउड तक पहुंचेंगे जिसे पार करने में 1.5 साल लग जाएगा। यात्रा के करीब 4 साल बाद हम अपने सबसे नजदीकी तारे प्रोक्सिमा सेंटोरी के पास होंगे, जहां हमें बस खालीपन दिखाई देगा। और 100 साल में हम वहां होंगे जहां तक हमारी रेडियो वेव्स पहुंची हैं। लेकिन हमारी गैलेक्सी के सेंटर तक पहुंचने में हमें 27,000 साल और लगेंगे, जबकि पूरी आकाशगंगा को पार करने में हमें 77,000 साल का समय लग जाएगा। और अगर हम ऐसे ही चलते रहे तो